जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं वसैब टीवी। नाजरीन, अगर इस्लामाबाद डूब गया तो क्या इमरान खान को भी डूब जाना चाहिए? सोशल मीडिया गर्म है, इस्लामाबाद की तूफानी बारिश मौज़ूए खास बन गई है। वैसे नाज़रीन, आप सभी जानते हैं कि इस्लामाबाद पूरा साल लुत्फ लेता है सभी हवालों से। अगर थोड़ा सा कार टूटा तो गाली वक्त के हुक्मरान को पड़ी। नाज़रीन, गुफ्तगू तो चलती रहेगी। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। प्यारे व्यूअर्स, हैरत की बात है कि खालिक के कायनात की तरफ से बर्पा होने वाली सजा का जुर्मदार हम एक इंसान को ठहराते हैं, यानी कि कप्तान को ठहराते हैं। वैसे ये बात तो वक्त के हुक्मरान को भी जरूरी समझनी चाहिए कि ऐसी तूफानी आफात से कैसे बचा जा सकता है और इसके लिए क्या इक़दाम करना जरूरी है, क्योंकि अपनी रियाया को तहफ़्फ़ुज़ देना वक्त के हुक्मरान का बुनियादी फर्ज होता है। नाज़रीन, परवरदिगार की तरफ से नाज़िल होने वाली आफात का जिम्मेदार कभी वक्त का हुक्मरान नहीं होता, बल्कि हमारे गुनाहों का सिला होता है। कल की बारिश इस्लामाबाद की खूबसूरती को वीरान कर गई और आवाम भारी नुकसान से गुजरी। नाज़रीन, इंसान की भी समझदारी की इंतहा है कि अपने अपने शहर बांट लेता है। इस्लामाबाद का नुकसान कराची वालों का नुकसान नहीं होता और कराची वालों का नुकसान इस्लामाबाद का नुकसान नहीं होता। हम सभी मिलकर परवरदिगार से अपने मुल्क की सलामती मांगते हैं और निजी तखय्युल से आजाद होते हैं। नाज़रीन, जाते जाते मेरी आप लोगों से इल्तजा है कि कमेंट्स में अपनी राय का इजहार जरूर करना। मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। स्टे विद अस।